तो भाई मैम ने 2 बार कोर्स किया है और मैम ने गाड़ी पार्किंग की है आज। तो मैम बताओ, कोई दिक्कत आई चलाने में गाड़ी कोई को? दिक्कत नहीं। अभी रिवर्स आपने खुद किया था अभी थोड़ी देर पहले, किया है। कोई दिक्कत आई? तो अभी कोई कन्फ्यूजन हो आपको? तो भाई किसी बहन को भाई को गाड़ी सीखनी हो तो भाई कांटेक्ट करना। भाई टीसी मोटर ड्राइविंग स्कूल है छोटी मिलक मार्केट में। तो भाई ऑफिस पे आके विजिट करना, गूगल पे सर्च करो टीसी मोटर कार ड्राइविंग स्कूल और आपको वहाँ पे लोकेशन नंबर सब चीज़ मिल जाएगी। आप वहाँ पे कांटेक्ट करो और जल्दी से जल्दी गाड़ी सीखो भाई, जिस भाई को नहीं आती गाड़ी चलानी।